जंगल के किनारे एक छोटा सा कुत्ता खेल रहा था। अचानक झाड़ियों में सरसराहट हुई और एक विशाल जहरीला सांप बिजली की तरह उस पर टूट पड़ा। कुत्ता डर से कांप रहा था, पर ठीक उसी पल उसके मालिक की आवाज गूंजी, भागो। कुत्ता पूरी ताकत से दौड़ा, मगर सांप ने काट ही लिया। मालिक ने बिना सोचे उसे गोद में उठाया, कांटों से भरी पगडंडी पर दौड़ता हुआ अस्पताल की ओर भागा। और चमत्कार ये हुआ, कुत्ता बच गया।